glory is like the wildflower of the grass. The grass dries up and the flower falls off, but the word of the Lord endures forever. କାରଣ ସମସ୍ତ ମର୍ତ୍ତ୍ୟ ତୃଣ ତୁଲ୍ୟ, ତାହାର ସମସ୍ତ ଶୋଭା ତୃଣର ପୁଷ୍ପ ସଦୃଶ। ତୃଣ ଶୁଖିଯାଏ ଆଉ ଫୁଲ ଝଡ଼ି ପଡ଼େ, କିନ୍ତୁ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟ ଅନନ୍ତ କାଳ ସ୍ଥାୟୀ। प्रिय मंडली, प्रभु जीशुଙ୍କ अति पवित्र पुणी अति महत् नाम आपण मानक शुभेच्छा जनाए। आज एक स्वतंत्र दिन रे प्रभुଙ୍କ दिन तांकरी उपासना निमंते आमे एकाठी हवा सुजोग पाइछु। जदिओ गोटे स्थान रे एकाठी होई पारि नाहु, आमे प्रत्येक जेजा स्थान रे जेजा परिवार रे जेजा गृह रे रही प्रभुଙ୍କ उपासना करि आसुछु। किंतु प्रभुଙ୍କ गौरव हेउ, प्रभु आम प्रत्येक को आज पर्यंत सुरक्षा दे आसीचंती, पुणी तांकरी अनुग्रह काहारी प्रति उणा करि नाहंती। तबे आजिर महत् पुणी स्वतंत्र दिन रे ए जो नारपात व संकीर्ण पथ द्वारा प्रस्तुत कार्यक्रम को आपण मानक स्वागत करे। आज आलोचना पाए ए उपासनार दिन रे रविवार उपासना रे आलोचना निमंते जो अंश मु आपण मानक निकटे रखिछि ताहा फिलिपियो पुस्तक रु निया जाइछि। फिलिपियो पुस्तकर 4 अध्याय केतोटी पद को आमे आलोचना करिबा, कि जदि तार टिके पृष्ठभूमि को देखिबा फिलिपियो पुस्तक किए लिखिला, केबे लेखा जाइछिला, तेबे ताहा साधु पाउल फिलिप रे थिबा प्रिय विश्वासी विश्वासिनी मानक निकट को ए पत्रटी लिखिचंती। पुणी एडी बा ख्रीष्टाब्द 60 रु 65 मध्य रे ए पत्र को से लिखिचंती। पुणी जेतळे पत्रटी को से लिखुचंती सेतବେଳେ से रोम रो कारागार रे अच्छंती, सेठी रही ए लेखाटी को लिखुचंती। पुणी ए फिलिप रे थिबा मंडली एहा यूरोप महादेशर प्रथम मंडली पाउलଙ୍କ द्वारा स्थापित। पुणी ताहा पाउलଙ୍କର द्वितीय मिशनरी यात्रा समय रे या स्थापन करा जाइछे। दिस द first church in Europe continent, established by Paul in AD around 51 during the second journey of Paul. तबे पाउलଙ୍କର द्वितीय मिशनरी यात्रा समय रे से मंडली को स्थापन करिसंती। जदि आमे फिलिपी शहर जोटा, किंतु सही सहरर पूर्व नाम प्राचीन नाम थिला क्रेनेडेस। आ क्रेनेडेस मिलिटारी स्टेशन भावरे अति जनाशुना नगरटी थिला। पुणी ए जो क्रेनेडेस बा वर्तमान समयर फिलिप सहर सुनार खणी रे थिला बा सुनार खणी आ निकट रे थिला। तेबे एक प्राचुर्य भरा अंचल इटा, किंतु ख्रीष्टपूर्व 400 ପରେ फिलिप द्वितीय से एई नगर को आसिले, अवरोध कले, पुणी खणी को सीज कले। ता परवर्ती अवस्था रे निजर नाम रे एई नगर को नामित कले, जहा कि फिलिप नाम रे नामित हैला। तेबे पाउल से फिलिपियो नगर रे थिबा विश्वासी विश्वासिनी मानक निकट को पत्र लेखुचंती। से लेखुचंती अनेक कथा,
धन्यवाद दौरान सेठिकार विश्वासी विश्वासिनी मानू प्रभु आत्मा द्वारा चालित हो अनेक उत्साह से दौरान अनेक परामर्श दौरान किंतु आज जो अंशटी आम देखा से अंशटी एक गुरुत्वपूर्ण अंश पाउलଙ୍କ लेखार एक गुरुत्वपूर्ण अंशटी ताकू आम मैंने आज आलोचनार मध्य को आनिबा पुणी चिंता करिबा जे प्रभु से पदगुड़िक दे आम आज कौन शिक्षा देवाई चाहती तेबे आसतु देखा फिलिपियो 4 अध्याय पुणी तार 4 पद को फिलिपियो 4 अध्याय 4 पद लेखा जाए सर्वदा प्रभुଙ୍କଠାରେ आनंद कर पुनश्च कहुअछि आनंद कर रिजॉइस इन द लॉर्ड ऑलवेज अगेन आई विल से रिजॉइस आनंद कर केतबेले आनंद आसे आनंद एमिति कौन सी वस्तु नुह कौन सी पदार्थ नुह जहाँ अपना मुँह जाई बजार किणी नहीं आसवा चाहती तो प्रत्येक आनंदित रहिबा पाए प्रत्येक इच्छा जे प्रत्येक आनंद रे जीवन अतिबाहित करेंगे किंतु आज आनंद कौन देखा मिलूँ लोकों परिवार कि व्यक्तिगत जीवन रे ना जदि जड़े लोक समस्त प्रकार सुविधा दे गति करुचे भावी नियंतु रहा सुंदर घर अच्छी सुंदर परिवेश अच्छी प्रतिपोषण निमंते अभाव नहीं चलियापाई यथेष्ट रोजगार अच्छी भावी नियंतु हाथ में टंका पैसा अच्छी कि बैंक जमा अच्छी सुंदर एक वातावरण मध्य व्यक्ति जनक कि गोटे परिवार बढ़ुंट तेरे हुए तो मैंने आशा करिपारू जे आनंद करिपारिबे किंतु जेतले परिस्थिति संपूर्ण विपरीत आपण आमु केमिति आनंद करिपारिबा एबे पाउल साधु पाउल कहउछंती फिलिपी रे थिबा विश्वासी विश्वासिनी माननकु आनंद कर प्रभु कठारे पुणी पुनश्च मु कहूछि आनंद कर आश्चर्य लगे किए कहउछंती साधु पाउल प्रेरित पाउल बर्तमान अच्छंती कोठी से कोठी अच्छंती रोम रो कारागार भितरे रोम रो कारागार भितरे अच्छंती रोम सैनिक माने कारारक्षक माने कारागार चतुर्दिग बेढ़िकी रही आमे जानूनु परिस्थिति तांकर कौन ठीक समय रे खाया पे मुठाए खाद्य पाउछंती कि नहीं ठीक समय रे ग्लासे पानी पाई पारुछंती कि नहीं पीवा पाई ठीक समय हुए तो विश्राम नहीं पारुछंती कि नहीं कारण से समय कारागार पुणी आज आधुनिक कारागार भितर अनेक भिन्नता रही रोम सरकार द्वारा परिचालित कारागार पुणी कारागार जीवन अति भयंकर पुणी जंत्रणापूर्ण थिला और से भली परिस्थिति रे पाउल अच्छंती तांको आहा करिवा पई केई नाहंती सांत्वना देवा पई केई नाहंती समवेदना ज्ञापन करिया पई केई नाहंती पदे कथा हवा पई केई नाहंती पुणी से वर्तमान रोम रो कारागार मध्य अच्छंती सुसमाचार निमंते ही इज इन द प्रिजन for the sake of gospel and for the sake of Christ समस्त प्रकार कष्ट समस्त प्रकार जंत्रणा को निज अंगे अंगे निभाउछंती समस्त प्रकार जटिल परिस्थिति दे गति करूछंती तथापि कहउछंती से अपना पत्र रे अपना चिट्ठी कथा लिखुछंती
ପ୍ରିୟ ମଣ୍ଡଳୀର ଲୋକମାନଙ୍କୁ କହୁଛନ୍ତି ଆନନ୍ଦ କର ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଠାରେ, ସର୍ବଦା ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଠାରେ ଆନନ୍ଦ କର, ପୁଣି ପୁନଶ୍ଚ କହୁଅଛି ଆନନ୍ଦ କର। କେତେବେଳେ କରିବା ପାଇଁ କହନ୍ତି? ସର୍ବଦା, ରିଜଏସ୍ ଅଲୱେଜ୍। And again I say rejoice in the Lord. ସର୍ବଦା ଆନନ୍ଦ କର। ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ଏ ଅଂଶଟିକୁ ପଢୁଥିଲି ମୁଁ ବୁଝିପାରୁନଥିଲି, ବୁଝିପାରେ ବି ନାହିଁ ଯେ ପାଉଲ କେମିତି ଏକଥା ଲେଖିପାରୁଛନ୍ତି ଯେତେବେଳେ ସେ ନିଜେ ଦୁଃଖର ବାତାବରଣ ମଧ୍ୟରେ ରହିଛନ୍ତି, ଏକ ଦୁଃଖ ରୂପ ଅନ୍ନ ଭୋଜନ କରୁଛନ୍ତି, ଦୁଃଖ ରୂପ ଜଳପାନ କରୁଛନ୍ତି, ଦୁଃଖ ରୂପ କୋଠରୀ ମଧ୍ୟରେ ସମୟ ବିତାଉଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ସେ ଲେଖୁଛନ୍ତି ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଠାରେ ଆନନ୍ଦ କର। ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁଗଣ, ଯଦି ଆଜି ଆପଣ ଖବରକାଗଜକୁ ଖୋଲନ୍ତୁ, ଟେଲିଭିଜନକୁ ଦେଖନ୍ତୁ, ଗୋଟିଏ ଖବର ତ ପାଇବା ଯେ ଆମମାନଙ୍କର କୋଭିଡ-19 କରୋନା ଭାଇରସ କେମିତି ବ୍ୟାପୁଛି, କେତେ ଜଣ ଆକ୍ରାନ୍ତ ହେଲେ, କ'ଣ ସବୁ ପରିସ୍ଥିତି ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମମାନଙ୍କ ଚତୁର୍ଦିଗରେ ଘନେଇ ଆସୁଛି। ଏଇ ସମ୍ବାଦ ଛଡ଼ା ଅନ୍ୟ ସମ୍ବାଦ ନାହିଁ। ପୁଣି ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଭାବରେ ଆଉ କିଛି ଦିନ ହେଲାଣି ତ ଆଉ ଗୋଟେ ବଡ଼ ସମ୍ବାଦ ହେଲା ଯେ ସଙ୍ଗରୋଧ କେନ୍ଦ୍ର ମାନଙ୍କରେ ଘଟୁଥିବା ଘଟଣା ସବୁ, କ୍ୱାରେଣ୍ଟିନ ସେଣ୍ଟରରେ ଯେଉଁ ସମସ୍ତ ବିଷୟ ଘଟୁଛି, କେଉଁଠି ତ ଲୋକେ ଖାଦ୍ୟ ଫୋପାଡ଼ି ଦେଉଛନ୍ତି, କେଉଁ କ୍ୱାରେଣ୍ଟିନ ସେଣ୍ଟରରେ କ'ଣ ଗୋଷ୍ଠୀ ସଂଘର୍ଷ ହେଉଛି, କିଏ ତ ବାଡ଼ ଭାଙ୍ଗି ଚାଲି ଯାଉଛି, କିଏ ତ ବିଭିନ୍ନ ଅରାଜକତା ସୃଷ୍ଟି କରୁଛି। ଓ କେତେ ଦୟନୀୟ ଅବସ୍ଥା! ବିଭିନ୍ନ ବିଷୟକୁ ନେଇ ସେମାନେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର କାର୍ଯ୍ୟକଳାପ କରୁଛନ୍ତି, ଅସାମାଜିକ କାର୍ଯ୍ୟ ବି ବୃଦ୍ଧି ପାଉଛି। ଟିକେ ଚିନ୍ତା କରନ୍ତୁ, ସେମାନଙ୍କୁ ହୁଏତ ରହିବାକୁ ପଡ଼ିବ 14 ଦିନ, ଅବଶ୍ୟ କାଲି ପହରଦିନ ସରକାର ବଢ଼େଇ ଦେଲେ ତାକୁ ଆଉ କିଛି ଦିନ ନିମନ୍ତେ, 14 ଦିନ କି 20 କି 21 ଦିନ ପରେ ସେମାନେ ଫେରି ଆସିବେ, ପୁଣି ସେମାନେ ନିଜ ଅଞ୍ଚଳରେ ଅଛନ୍ତି। ଟିକେ ଚିନ୍ତା କରନ୍ତୁ ପାଉଲଙ୍କ କଥା। ସାଧୁ ପାଉଲ, ଯାହାଙ୍କର ଦିନ ନିର୍ଦ୍ଧାରଣ କରାଯାଇନି, ଯେ କୁହାଯାଇନି ଏତିକି ଦିନ ରହିବ ତାପରେ ବାହାରିବ, ନା, ରୋମ ସରକାର ଯେତେବେଳେ ଚାହିଁବେ ବାହାର କରିବେ, ଯଦି ନାହିଁ ସେଇଠି ତାଙ୍କୁ ରହିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତଥାପି କହୁଛନ୍ତି ସର୍ବଦା ଆନନ୍ଦ କର ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଠାରେ, ପୁନଶ୍ଚ କହୁଅଛି ଆନନ୍ଦ କର। କି ପ୍ରକାର ଚିନ୍ତାଧାରା, କି ପ୍ରକାର ଏକ ଭାବ! ସମ୍ଭବ ନୁହଁ ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁମାନେ? ଟିକେ ଆମ କଥା ଚିନ୍ତା କରିବା, ଅନ୍ୟ କଥା ଭାବିବା ପରିବର୍ତ୍ତେ ଆସନ୍ତୁ ଆମେ ନିଜ କଥା ଚିନ୍ତା କରିବା, ନିଜ ପରିବାର କଥା ଚିନ୍ତା କରିବା। ହଁ, ଆପଣ ଆଉ ମୁଁ ଜାଣେ କଥା ଯେ ଆମେ ଗୁଡ଼ାଏ ଦିନ ହେଲା ସ୍ୱାଭାବିକ ଜୀବନଯାପନ କରିପାରୁନାହୁଁ, ନିଜ ଗୃହ ଭିତରେ ଅଛୁ। ଯଦି ଆମେ ନିଜ ଆବଶ୍ୟକ ପଦାର୍ଥ କିଣିବା ପାଇଁ ଯଦି ଯାଉ, ଅତି ଦୂରକୁ ଯାଇପାରୁନାହୁଁ, ଅନେକ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା ସମ୍ଭବପର ହେଇପାରୁନି, ତଥାପି ନିଜ ପରିବାର ସହିତ ପ୍ରୟୋଜନ ଆହାର ପ୍ରଭୁ ଦେଇଛନ୍ତି, ଆଉ ତାକୁ ଖାଇ ଆମେ ଆନନ୍ଦରେ ରହିଛୁ ବା ଆମେ ଆମ ଖୁସି ଜୀବନରେ ଅଛୁ। କିନ୍ତୁ ଆପଣ ଆଉ ମୁଁ କେତେ ଜଣ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଠାରେ ଆନନ୍ଦ କରିଛୁ? କେତେ ଜଣ ଆଜିର ଏ କ୍ୱାରେଣ୍ଟିନ ସମୟରେ ବା ଆଜିର ଏଇ ଯେଉଁ ଲକଡାଉନ ସମୟରେ କେତେ ଜଣ ଆମେ କହୁଛୁ ଯେ ପ୍ରଭୁ ଗୌରବ ପାଆନ୍ତୁ ଏଇ ମୁହୂର୍ତ୍ତ ପାଇଁ ବା ଏଇ ସମୟ ପାଇଁ? ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଗୌରବ ହେଉ ଯେ ପ୍ରଭୁ ଆମମାନଙ୍କ ଜୀବନରେ ଏଇଭଳି ଏକ ସମୟ ଆଣିଦେଲେ, ଯେଉଁ ସମୟରେ ଆମେ ନିଜେ କିମ୍ବା ନିଜ ପରିବାର ସହିତ ଆମେ ସମୟ ବିତେଇବା, ପ୍ରଭୁଙ୍କ ସହିତ ରହିବା, ପ୍ରଭୁଙ୍କ ସହିତ ଆମମାନଙ୍କର ଘନିଷ୍ଠତା ବଢ଼ିବ। କେତେ ଜଣ ଏ କଥା ଭାବିଛୁ? ବରଂ ଆମେ ପ୍ରତିଟି ଅବସ୍ଥାରେ ସକାଳ ପାଇଲେ ଗୋଟିଏ ଚିନ୍ତା, ସକାଳ ପାଇଲେ ମନରେ ସେ ଗୋଟିଏ ଦୁଃଖ, ଓଃ ଆଉ କେତେ ଦିନ ଏମିତି ରହିବା, ଲକଡାଉନ କେବେ ହଟିବ? ପୁଣି ଦିନ ବଢ଼େଇ ଦିଆଗଲା, ତାରିଖ ବଢ଼ିଲା, ଅନେକ ପ୍ରକାର ଏଇ ଯେଉଁ କଥାବାର୍ତ୍ତା, ଅନେକ ପ୍ରକାର ଯେଉଁ ଆମମାନଙ୍କର ଏକ୍ସପ୍ରେସନ୍, ତାହା ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଠାରେ ଆନନ୍ଦର ସୂଚନା ଜମାରୁ ଦିଏନି। କିନ୍ତୁ ପାଉଲ
फिलिप्रे थिबा विश्वासी विश्वासिनी मानक निकट को लेखि कहउचंती जे आनंद कर प्रभु ठारे सर्वदा आनंद कर। संभव नुह किंतु पाउलଙ୍କ जीवन रे संभव थिला। से कारागारे थाई मध्य प्रभु ठारे आनंद करुथिले। कष्ट ता दे जाउचंती, अभाव दे जाउचंती, क्षुधा तृषा रहिछे, निसंग अवस्था, संगरोध अवस्था, केही साथी रे नाहांती, किंतु प्रभुଙ୍କ उपस्थिति से अनुभव करुचंती। जदि एका एका रही प्रभुଙ୍କ उपस्थिति अनुभव करुचंती, समस्त अभाव मध्य जेतले प्रभु आपण को मते निज परिवार सहित आत्मी मान सहित रही सुजोग देइचंती, पुणी आम मानकर समस्त आवश्यकता जोगाउचंती, तेबे आमे कौन प्रभु ठारे आनंद करिबा आवश्यक अनुभव करूना हो कि? आमे कौन प्रभु ठारे आनंद करूछु? आज 6 पद, पुणी 6 पदरे पाउल लेखंती, कौनसी विषय रे चिंतित हुओ नाही, कौनसी विषय रे चिंतित हुओ नाही। हो, कौनसी विषय रे चिंतित हुओ नाही। एडा केमिति विषय? कौनसी विषय से कहूनाती। ठीक अच्छे, छोट छोट विषय जदि हैला ताहले चिंता करिवार आवश्यक नाही, जदि बड़ विषय ताहले चिंता करो ना। कौन से विषय रे जो शब्द व्यवहार कर जाइए वरी, जदि आमे देखिबा एई जो वरी शब्द पुणी विश्वास शब्द, ये दुहे ए जो चिंतित हवा पुणे विश्वास, चिंतित शब्दटी विश्वास शब्दटी जेमिति तेल आउ पानी परी। मु काहे कहली तेल आउ पानी? आपण तेल आउ पानी को मिलई पारिबे नाही, से माने एकाठी मिक्स ही पारिबे नहीं। ठीक सेमिति worry and faith are like oil and water that do not mix each other. तेल पुणी पानी जेमिति मिसेनी, चिंता पुणी विश्वास जमारू एकाठी मिसी पारिबोनी। जदि आपणकर चिंता अछि, आपणक ठारे विश्वास हुए तो नाही। जदि विश्वास अछि ताहले आपणक भितरे चिंता देखा जीवा कथा नुह। तबे पाउल कहंती कौनसी विषय रे चिंतित हुओ नाही। Do not worry about anything. आश्चर्य, तांको प्रतिटी लेखा आश्चर्य लगे। तांको परिस्थिति पुणी तांको लेखा मेल खाऊनी बंधु माने, मेल खाऊनी। जड़े व्यक्ति समस्त प्रकार विपरीत परिस्थिति रे रही कहउचंती जे कौनसी विषय रे चिंतित हुओनी। प्रिय मंडली, प्रिय बंधुगण, जदि आपण आमु प्रभुଙ୍କ संतान संतति अटु, आपण आमु जदि प्रभुଙ୍କ ठारे विश्वास करूछु, तेबे मने रखो से सदा प्रभु परमेश्वर, से ईश्वर, से प्रिय प्रभु जीशु आम मध्य अछंती, आम निकटरे अछंती, आम चतुर्दिगरे अछंती, पुणी आम सहित अछंती। If we are believers in the Lord or believers, then the Lord is in us and the Lord is near us
and the Lord is around us and with us. जदि आम माने विश्वासी अटु तेबे प्रभु आम हृदय मध्य अछंती, आम निकटरे अछंती, आम चतुर्दिगरे अछंती, पुणी आम सहित अछंती। इमानुएल आम मानक सहित ईश्वर। ए कथा को पाउल जदिओ कारागार अछंती किंतु से भलरे बुझिछंती। एई सत्यता को पाउल अति भलरे बुझिछंती, हृदयंगम करिछंती, से निजर अनुभूति मध्य को ताहा नहीं छंती, केवल कहूना अति गभीर भाव से या बुझियार सक्षम पाइछंती, अति भल भाव यार स्वाद को से चाखिछंती। से कहउछंती जे कौन से विषय रे चिंतित हो नाही, नतुवा सा कारागार रही अनेक कथा कहि थांते, पचारि थांते विश्वासी विश्वासिनी माननकु जे आज मु एई स्थान रे एमिति कष्ट भोगुची, तुमे सब कोन करछ, पचारि थांते मोर एई भली परिस्थिति रे तुम दायित्व कोन, तुमे कोन मो पाखकु आसी परिबोनी, तुमे कोन मो पाई मुठाए खाद्य नै आनी परिबोनी, तुमे कोन मो पाई कपे चाह आनी परिबोनी, अनेक कथा अभियोग करितांते, अभिमान करितांते। किंतु से अभियोग करिबा परिवर्ते, अभिमान करिबा परिवर्ते, दोषारोप करिबा परिवर्ते, अन्य को निंदा दबा परिवर्ते उत्साहर वाक्य लेखुचंती, उत्साहर बाणी सुनाउचंती, कहउचंती जे प्रभु ठारे सर्वदा आनंद कर, पुनश्च कहूचे आनंद कर, पुणी कहउचंती कौन सी विषय रे चिंतित हुओ नाही। प्रिय मंडली, आसु साधु पाउलंकर एई पत्ररु, एई लेखारु आज माने शिक्षा ग्रहण करू। आमे निजको पचारू, आम परिवार मध्य आज आलोचना हो ये विषय को नहीं, आम मंडली मध्य आज ये आलोचना हो, आम सांगसाथी मानक मध्य नहीं एक विषय को आलोचना आज करा जाओ जे आमे आजिर दिन रे चिंतित, व्यतिव्यस्त, निराश होई पड़ीछु, पुणी अभियोग अभिमान भितर रहीछु ना प्रभु को धन्यवाद देउछु। जे कौन सी परिस्थिति रे से कहते कौन से विषय रे चिंतित हो नाही, कौन से विषय रे केवल से कहू नाहंती, से निजे सेतिर मुक साक्षी अटंती, से चिंतित नुहंती। जदि से चिंतित थांते टिकिए भी ए कथा से जमा लेखि पारि न थांते, निजर अनुभूति लेखुचंती, से अनुभव करिसंती कथा जे प्रभु मो सहित अछंती, मु जणे विश्वासी, मु प्रभुंकर अनुकारी, मु जणे प्रभुंकर शिष्य। और से कहंती प्रभु मो सहित अछंती, जदि मो कारागार रे अछि तथापि प्रभु मो सहित अछंती, जदि आज कष्ट भोगुची तथापि प्रभु मो सहित अछंती, जदि आज मो पाखरे यथेष्ट खाइया पे खाद्य नाही, पीवा पाई पानी नाही, किबा आउ आनुषंगिक विषय नाही, एक अनुकूल परिवेश नहीं रहिबा पाई, तथापि प्रभु मो सहित अछंती। कौन आज आम अवस्था पाउल अवस्था परिकी कौन आज आपण कारागार रे अछंती, कौन आज मो कारागार रे अछि ना, आम निज गृह रे अछु, निज परिवार सहित अछु, निज आत्मीय मान सहित अछु, निज बापा मां सहित अछु, निज पुओ झील सहित अछु, निज लोक मान सहित अछु। तेरे आम
केते धन्यवाद हृदय नहीं जीवन काटिवा आवश्यक अटे। प्रति अवस्था आम प्रभु को एक कथा कहवा, प्रभु धन्यवाद दो। जदिओ परिस्थिति आम चतुर्दिगरे आम प्रतिकूल अटे, आम सपक्ष परिस्थिति जाऊ नाही, एक भय पुणी आतंकर वातावरण दे आम गति करुचु, किंतु धन्यवाद दो प्रभु, तुमे आम सहित अछ, तुमे आम चतुर्दिगरे अछ, तुमे आम मध्य अछ, तुमे आम निकटरे अछ। जदि ए कथा माने चिंता करिबा, तेबे सत प्रकृत भावरे आमे प्रभु ठारे आनंद करिबा पई सक्षम होई परिबा। जो ये सत्यता माने जानिबा आरंभ करिबा, तेबे प्रभु ठारे आनंद करिबा आम मध्य आरंभ होई जिवो। आपन परिवार रे, आपन व्यक्तिगत जीवन रे, पुणी सामूहिक जीवन रे आपण प्रभु ठारे आनंद करिबा आरंभ करिवे। यू विल स्टार्ट रिजॉइसिंग इन द लॉर्ड व्हेन यू विल अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ दिस वेरी ट्रूथ। प्रभु आम प्रत्येक को साहाय्य करंतु, कौन से विषय विचलित न हो, व्यतिव्यस्त न हो, प्रभु को धन्यवाद देवा। कौन कहले शेष से कहले, कौन से विषय चिंतित हो नहीं, किंतु समस्त विषय रे प्रार्थना और विनती द्वारा धन्यवाद सह तुम मानकर निवेदन सबु ईश्वर निकट रे जणा। पुणी 7 पद, सेथिरे समस्त बोधर अगम जे ईश्वर शांति ताहा तुम मानकर हृदय और मन को ख्रीष्ट जीशुंक सहभागितारे सुरक्षा करी रखिब। प्रभु ताकरी वाक्य दे आम प्रत्येक को से उत्साह पुणी प्रेरणा दियंतु। निराश हबानी, भांगी पड़ानी, बरं प्रभु रे आनंद करिबा, अन्य मान को उत्साहित करी कहिबा, प्रभु रे आनंद करिबा निमंते परिस्थिति जाहेउ ना कहीं प्रतिटी विषय, प्रतिटी अवस्था प्रभु को नियंत्रणाधीन अटे। God knows everything and the Lord is in control of everything, and the Lord is with us, in us, around us, and He is near to us. तबे आसंतु प्रभु निकट में प्रार्थना करिबा। स्वर्गीय प्रिय प्रभु, धन्यवाद दो तुम प्रिय दास साधु पाउल निमंते तांको से आश्चर्य अनुभूति पुणे तुम प्रति प्रेम निमंते प्रार्थना करुचु। साहाय्य कर जेपरी साधु पाउल परी सर्व अवस्था आम तुमको धन्यवाद देबू, पुणी आनंद रे समय बितेबू। आम प्रत्येक को मंडली समूह को तुम्हें सुस्थिर कर, तुम निकटवर्ती होई तुम गौरव करिया पाए साहाय्य प्रदान कर, पुणी शक्ति जोगा। गौरव आदर महिमा केवल तुमरी हेउ। प्रभु जीशु अति पवित्र पुणी महत नाम रे एई समस्त प्रार्थना उत्सर्ग कलु। आमेन। प्रिय बंधुगण, प्रभु आपण मान को प्रचुर भाव में आशीर्वाद करंतु। Thank you so much for watching the program, and we have been praying for you all. Stay home, stay safe, be blessed. Thank you very much.